बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं अंबर हाँ, तुसी अपना यूट्यूब चैनल अंबर वकास ऑफिशियल तक गए। उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो। अल्लाह के मैं दुआ है कि अल्लाह ताला संग दी खुशियां नसीब फरमान, अल्लाह ताला संग दुआ जन्नत कामयाबियां ता फरमान। अल्हम्दुलिल्लाह जी, एक और खूबसूरत जी वीडियो लैके सारे भर भरावां दी खिदमत विच हाज़र हाँ। जैसे कि थंबनेल और टाइटल तक असीं पता चल गया सी कि अज दी मेरी वीडियो किस टॉपिक ने रिलेटेड है और अगे चल के तुसीं अज किस एरिया ना अल्हम्दुलिल्लाह विजिट करवा सा। इस टाइम जी तकरीबन 3 राउंड अबाउट टाइम है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने घर मौजूद हाँ और अज जा रहे हैं जी जातला अड्डी तरफ। एक तो अज तुसांगी तकड़ियां जातला अड्डनी क्या सूरत हाल है आवाम ने वाले नाल, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, शदीद किस्म की गर्मी है। तो तुसांगी पसीना नज़र आवन अगे सी, बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो गई है गहन। बारिशां भी होनियां पर बारिशों के बावजूद भी सख्त गर्मी है। और दूसरे नंबर पर बाज़ार इंशाल्लाह जातला वाला बाज़ार है जो उसका भी थोड़ा जिहा तुसीं विजिट कर मौजूद हाँ। अज जा रहे हैं रीम और दाऊद भी मेरे नाल। रीम दाऊद दाऊद किधर जा रहे हैं? क्या करें? नान गर्मी लगी है, बहुत गर्मी है। दाऊद ना पसीना तकने पे जी, कितनी गर्मी है इस तो अंदाज़ा ला लो। इधर हरीम ही है, हरीम ही जा रही है नाल। हरीम गर्मी है, कितनी गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, इस कोई शक नहीं जी, बहुत ही ज़्यादा गर्मी है। बहरहाल चलने हैं, अपना सफ़र शुरू करने हैं। इधर मोटरसाइकिल खलते हैं, अपना सफ़र शुरू करने हैं यात्रा की तरफ। जो कुछ असी इंशाल्लाह के चल के वीडियो तो शेयर करांगे। वीडियो में ना रहे, अगर अज तक चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर छोड़े, ना जो बैल आइकन है वह भी प्रेस कर छोड़े। तो जेडे भैन भरा रूटीन मेरी वीडियो तकने हो और अपना कीमती टाइम कट गया और ऑलरेडी मेरे चैनल की सब्सक्राइब किए, उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह जी, इस टाइम मैं जातला अड्डा पर पहुँचे हैं और मेरी बैक साइड पर है जातला वाला पुराना पुल नज़र आने लगे है। और इतना आमने नाल एक तो अचानक थोड़े आसमान का बादल बन गए, नहीं तो तकने पे ऊपर कोई हल्का जहा बारिश का मूड बन गया। अल्लाह करे बारिश हो जाए, बारिश नहीं सख्त तरीन ज़रूरत है। और इस टाइम जी मैं मौजूद हाँ मशरक वाली साइड पर। इधर तुम तकने पे आवाम थल्ले तुसेंगी नहानी नज़र आनी है भाई। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद फैमिलियाँ मौजूद हैं और उस तो अलावा दीगर आवाम भी था ही है नहाने वास्ते, इंजॉय करने वास्ते। अगर गल की जाए मगरब वाली साइड नहीं तो उधर तो बहुत ही ज़्यादा रश नज़र आने गया। इस टाइम तुम वीडियो ने अंदर तकन भी न गए हो, इस वजह तो असी भी चलने हैं जी उस साइड तय मगरब वाली साइड तय वीडियो बनाने शेयर करने कि सूरत हाल है आवाम नहीं उत्थे जाके। बाकी इधर तकने पे जी नहर जी है, नहर फुल है। इधर सही नज़र भी आवन लगे है, बिल्कुल मुकम्मल सही नहर नज़र आनी है भी, नहर ना पानी भी हो रहा है। तकने पे जी दरा भी गुजरन लगे है। क्या बात है जी, कितना खूबसूरत जहा नज़ारा था। बाकी तकने पे जी रोड नहीं, सूरत हाल ये पुल है, इस पुल तो आवाम रार पार आवनी है। कोई सूरत हाल जी अल्हम्दुलिल्लाह सही नज़र आवन लगी है। बाकी चलने हैं अगे मगरब वाली साइड से, उस साइड से चलने हैं तो उधर नीचे सूरत हाल है। वीडियो सारा शेयर कर पहला जी तुसें दस्सिए जी मशहूर बोर्ड है, बोर्ड ने थल्ले ना माहौल क्या इधर तकने पे कितनी आवाम इतना भी खलती है और इतना खाने पीने ने बेशुमार स्टाल लगे हैं जी माशाल्लाह। तकने पे है कोई सूरत हाल है, इतना भी काफ़ी रश पे है। बाकी जी हम मज़ीद चलने हैं नीचे नहीं सूरत हाल सारा शेयर करने हैं। तो तकने पे गड्डियाँ मोटरसाइकिल कितनी तादाद इतना पार्क होए न और उस तो अलावा आवाम नहीं सूरत हाल सारा शेयर करने। आ जाओ दाऊद तो अपने नाल खिलौने भी लैके आए हैं। दाऊद दिहाड़ी इत्थे ही रहना भाई जी। सूरत हाल अगे तक कोई मार्की वाले लगे न अपना समान वगैरह फुल वगैरह और दीगर चीज़ां जड़ियां न धोन लगे। बाकी तकने पे जी आवाम नहीं सूरत हाल काफ़ी तादाद जितने फैमिलियाँ भी मौजूद हैं। बाकी सामने वाली साइड नहीं सूरत हाल तको जी, क्या बात है जी, रार पार जितनी आवाम है आपस में मिल गई है। और बाकी है कोई सूरत हाल अल्हम्दुलिल्लाह तकने पे इधर सही मोटरसाइकिल पार्क हुए नज़र आने पे अगे तक काफ़ी तादाद तकने पे जी मोटरसाइकिल पार्क हुए। बाकी नीचे चलने हैं असी, नीचे क्या सूरत हाल है तो सारा शेयर करने हैं। आ जाए जी। हाय इतना पहुँचने गर्मी का एहसास ख़त्म हो गया और ठंडी ठंडी हवा चलने लगी है। तकने पे जी आवाम नहीं सूरत हाल अगे तक सही आवाम नज़र आने लगी है। कितनी तादाद जितना आवाम मौजूद है तुम अंदाज़ा ला सकते हो। बाकी
पानिया की क्या सूरत हाल है ये सारा शेयर करने आ जाओ जी अगे। बाकी इधर तको जी अगे अगे पिछले की आवाम नज़र आनी है भी अपने मोटरसाइकिल वगैरह धोन लगी है। बाकी पानी की गल की जाए क्या बात है ठंडा पानी है बिल्कुल। इधर आवाम मोटरसाइकिल भी अपने अपने धोनी है भाई आ देखो जी क्या बात है जी। नाले आपू नहाओ नाले मोटरसाइकिल ठंडे करो। और पानी की गल की जाए तो वो बहुत ही ठंडा पानी है। क्या बात है माशाअल्लाह। सूरत हाल तकड़े पे अल्हम्दुलिल्लाह नीचे आ गए हैं। बाकी तो की आवाम नज़र आनी है भाई पार्किंग वाली गड्डियाँ मोटरसाइकिल दिस दिन पे। और इस टाइम आवाम सही इंजॉय करनी भी नज़र आने लगी है। इधर नीचे काफ़ी तादाद आवाम मौजूद है। जो नीचे मुकम्मल एरिया है वाटरफॉल है। इधरों पानी निकलना है जी नहर पर जिलम है इतों मुकम्मल है दर लगे सही नज़र आने पे जी। इन्होंने दर ने नीचे तो पानी आना और ये पानी इस रास्ते नीचे जाना नीचे वाटरफॉल बनी है। इस तो पहला मैं जी वीडियो बनाई सी इस वाटरफॉल दसी भी सी। इस वीडियो ने शुरू का भी तुसा तकी है ये मुकम्मल नीचे वाटरफॉल है। और बाकी ये जो नीचे पानी है सारा दरिया झेलम भी जाके मिलना है। नीचे नाले की शक्ल भी जाना वो दरिया झेलम मिलना। बाकी तकड़े भाई जी माशाअल्लाह पानी साफ सुथरा बारा ले है कि नीचे जो पत्थर हैं इन्होंने पत्थरों पर जी है उली लगी है और पाँव जो स्लिप होना है यह थोड़ा जहा खतरा इतना हैगा क्योंकि 24 आवर और 12 महीने तो पानी गुजरना रहना इस वजह तो ये थोड़ी जी प्रॉब्लम इतना है। बाकी तकड़े भाई जी यह दर थोड़ा ज़्यादा खुले है और इतों ज़्यादा स्पीड में पानी नीचे आवन लगे है। बाकी आवाम मोटरसाइकिल भी चलानी है भाई इतना। पिछली दफ़ा जिस टाइम मैं आया सा तो इतना एक जवान गड्डी लैके फिरना सी पाया। बाकी है कोई सूरत हाल तकने भाई जी अल्हम्दुलिल्लाह। इधर पीछे की मार्केट नज़र आनी है भाई जी। पानी कैसा है हैं अज तो नहाते ही कोई ने नहाना अरे पानी कैसा है अज तो सिर्फ पानिया बिच खेलते हो हैं अजे ही बहुत ठंडा लगना पाया। चलो उस साइड से चलने उस लास्ट वाले उत्थे आ जाओ। इतना तकने पर पानी काफ़ी स्पीड भी गुजरन लगे है। इसलिए मैन वजह है कि जड़ा ये रास्ता पानी वाला दर बनाए ने इस साइड तो थोड़ा ज़्यादा खुले है। बाकी जी ये तो खोलने नप्पर करने थल्ला करने क्योंकि पानी ना जरा लेवल कंट्रोल करने वास्ते जी। छोटे छोटे बच्चे क्या बात है जी 4 व्हीलर मोटरसाइकिल चलान लगे और बिल्कुल कम उम्र है। क्या बात है जी आए हाय आवाम सही इंजॉय करनी है भाई तकड़े हो भाई क्या बात है जी। आवाम में भी मज़ीद इजाफा हो गया असा तकरीबन इतने आए हैं आधा घंटा हो गया और ऊपर भी आवाम नज़र आनी है भाई। बाकी सूरत हाल अगर नीचे नहीं तकी है तो तकने भाई जी क्या बात है इधर आए हाय हाय आवाम सही नज़र आनी है भाई जी। बेशुमार आवाम है इतने मौजूद है और ज़्यादा जूम ना मैं करना क्योंकि काफ़ी फैमिलियाँ इतने मौजूद हैं मुनासिब नहीं होना वीडियो बनानी। दाऊद कैसा है पानी ठंडा गर्म है कितना ओए इधर तक ना नहाने के या एंजॉय करने के आए दाऊद क्या बात है दाऊद तो एंजॉय सही करना पाया फुल टाइम। बाकी ऊपर तो कोई बोलने ऊपर तक ट्रैफिक नज़र आनी है भाई कुछ आवाम आ रही है कोई जा रही है परली साइड नहीं सूरत हाल तकने भाई जी क्या बात है जी। इधर तक जी कितनी आवाम है और कितना आवाम भी इजाफा होने के है। ज़्यादातर उधरियाँ फैमिलियाँ आवन लगी है आए दाऊद तकड़े भाई जी कितने स्पीड नाल पानी आवन लगे दाऊद कैसा है फुल ठंडा चिलमोल बस इधर तक जी बच्चे ने काम क्या बात है जी। बाकी है मोटरसाइकिल खलते हैं जी 4 व्हीलर तको आवाम जी चलान लगी है। बाकी इधर तको ऊपर तको जी रश नहीं सूरत हाल बहुत ज़्यादा है आवाम इस टाइम इतना पहुँच आई है। और जैसा कि मैं तुझे पहला दसिया ज़्यादातर फैमिलियाँ हूँ अगे जाके वीडियो बनानी मुनासिब नहीं जाने तुझे नीचे जो वाटरफॉल एरिए आवाम है बहुत सब तो ज़्यादा जी आवाम है वो नीचे वाले एरिए जिधर वाटरफॉल है
बाकी है कोई सूरत हाल है जिस टाइम इस साइड नहीं तक सकने हो इस टाइम सूरत हाल है नीचे वाटरफॉल ना एरिया भी सही नज़र आने लगे हैं नीचे कितनी आवाम इतना मौजूद है और कितनी आवाम नहाने की अगे तक सही नज़र आनी है जी आवाम क्या बात है जी पार भी देखो कितना रश है इस टाइम जातला एडा पर अलहमदुल्ला सही नज़र आने लगी है जी बिल्कुल सामने बाकी इधर नहीं सूरत हाल भी तकने पे जी अलहमदुल्ला ऊपर आ गए हैं जी रोड है जिथे आवाम गड्डियाँ पार्क की नीचे मोटरसाइकिल सही पार्क हुए नज़र आने पे क्या बात है जी तो सामने देखो कोई सूरत हाल है जी और मौसम जो कोई अलहमदुल्ला काफ़ी चेंज हो गया इस साइड तो उतनी बारिश नज़र आनी है पई अल्लाह करे जी बारिश हो जाए बारिश नहीं शदीद ज़रूरत है बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है बाकी जी उम्मीद करना आज नहीं मेरी वीडियो जी जातना इतने वाले नाल अपडेट शेयर की है इस टाइम की सूरत हाल है आवाम ने रश नहीं पसंद आई है अगर वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए अपने भैन भरावां जो अपने दोस्तों से अगर तक चैनल की सबसक्राइब नहीं किया तो लाजमी सबसक्राइब कर छड़े और जेडे भैन भरा रूटीनल मेरी वीडियो तक अपना कीमती टाइम कट गया और ऑलरेडी मेरे चैनल की सबसक्राइब किए उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया बहुत जल्द नई वीडियो फिर हाजिर हो तब तक इजाज़त दो अपनी दुआओं में याद रखिए अल्लाह सोने वाला।